आप मिठाइयों की बात करेंगे तो आप देखते होंगे कि ये लड्डू का रंग बड़ा अच्छा है, जी। लेकिन वो सीमा से ज़्यादा होने पर रंग आपके लिए घातक हो जाता है। वो अनसेफ क्वालिटी का लड्डू है जिसे आप खाते हैं, और उस अनसेफ क्वालिटी का जो लड्डू है जिसमें रंग अधिक डाल दिया गया है, आपको स्किन कैंसर पैदा कर सकता है, आपके लीवर को ख़राब कर सकता है, आपकी किडनी खराब होगी, इसके अलावा आपकी आंखें कमज़ोर हो जाएंगी, ऐसे समय आपके बाल उतर जाएंगे।